X3 Pro जो हमारा नेक्स्ट सेट था, इसको हम अभी रिपेयर करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि इस पर फॉल्ट क्या बन रहा है। चार्जर में भी चेक करेंगे, डीसी सप्लाई पे भी देखेंगे कि क्या कंजप्शन कर रहा है। दोनों स्टेप में हम चेक करेंगे कि हमें दोनों में क्या डिफरेंस समझ में आ रहा है। ठीक है, तो सबसे पहले हम इसमें चार्जर प्लग करके देखते हैं क्या कुछ एम्पियर ले रहा है या फिर नहीं। तो सर यहाँ पे मैंने चार्जर प्लग कर दिया है पहले, और ये देखिए एम्पियर हमारा, ये जो हमारी 2 नंबर की केबल है इस पर लगी है, जो हमारा जो एम्पियर है कुछ भी कंजप्शन नहीं कर रहा है। मगर हमारे सेट की जो लाइट होती है वो इंडिकेशन कर रही है, ये देख सकते हैं, ये जो हमारी एलईडी लगी हुई है ये इंडिकेशन कर रही है। तो मतलब फ़ोन में चार्जिंग का एम्पियर जो हमारा चार्जर वो इन हो रहा है, मगर फ़ोन में कोई प्रॉब्लम जो है उसकी वजह से ये हमारा चार्जर भी कंजप्शन नहीं कर रहा है। अब इसकी हम डीसी पर बूटिंग देख लेते हैं क्या आने वाली है। डीसी का हमारा जो वोल्टेज है 4.2 वोल्ट है, और जो एम्पियर है वो हमारा 5 है। जो 13 का कंजप्शन है वो इस केबल की वजह से ऑटोमेटिक आ रहा है। अब फ़ोन को लगा के कनेक्ट करते हैं, कुछ ऑटो कंजप्शन तो नहीं है, फ़ोन में शॉर्टिंग तो नहीं है, वो हम चेक कर लेते हैं। अब सेट में कनेक्ट करके देखते हैं और चेक करते हैं क्या कुछ बूटिंग ले रहा है क्या। तो यहाँ से आप देख सकते हैं 174, 220, 220 के समथिंग हमारी जो बूटिंग है वो फ्लैक्चुएशन में आ रही है। तो इस बूटिंग में तो हम सेट को ऑन मानते हैं। पोको X3 में जितना भी टेक्नीशियन रिपेयर करते हैं CPU वगैरह रिवॉल्व करने के बाद इस बूटिंग में वो सेट को ऑन मानते हैं। तो ठीक है, ये बूटिंग हमारी शॉर्टिंग की वजह से आ रही है या फिर हमारा जो CPU है वो फॉल्टी हो गया है, क्या है। सबसे पहले इससे हम शॉर्टिंग फाइंड करेंगे, उसके बाद इसका हम पोर्ट बनाकर भी चेक करेंगे कि हमारी PC में इसका पोर्ट आता है या नहीं आता है। ठीक है, या ऑटो पोर्ट है या हमें बनाना पड़ता है, वो हम स्टेप बाय स्टेप चेक करेंगे। तो सबसे पहले जो हमारे फर्स्ट स्टेप होती है शॉर्टिंग को चेक करना। तो जो हमारी वीवेट लाइन है उस पर हम शॉर्टिंग फाइंड करेंगे। कितना आ रहा है हमारा 410 के करीब। ठीक है, अब फॉरवर्ड वाइज ले लेते हैं। ये हमारी फॉरवर्ड वाइज वैल्यू आ गई है 1300। सही है, ठीक है। जैसा कि आपको बताया गया था 3 से 4 गुना मिलेगी, वो बराबर हमें। अब ये हमारा क्या है, चार्जिंग IC PM8150B, ये हमारी प्राइमरी चार्जिंग IC है। 2 चार्जिंग IC होती है, एक प्राइमरी होती है, एक टर्बो होती है। तो इसको हम चेक करते हैं कि हमारे जो VPH है वो हमारा प्रॉपर जनरेट हो रहा है। और पहले तो हम कूल टेस्टिंग करेंगे VPH की, उसके बाद हम हॉट टेस्टिंग में वोल्टेज को भी चेक करेंगे। ये हमारा ग्राउंड है और इस साइड हमें कितनी रीडिंग मिल रही है 299, 300 रीडिंग, 300 की डायोड रीडिंग हमें यहाँ पे मिल रही है। ठीक है, फॉरवर्ड वाइज चले जाते हैं। ये रीडिंग सही है, ठीक है। जो फॉरवर्ड वाइज भी हमारी रीडिंग ओके, ठीक है। VPH पावर देख लेते हैं। कई बार ऐसी प्रॉब्लम हमारा जो VPH पावर है वो कम बन रहा होता है, तो भी मिलने को हमें देखने को मिलती है। तो सबसे पहले हम VPH पावर भी चेक कर लेते हैं। सब बोर्ड का बत्ता फ्लेक्स कनेक्ट करते हैं। ये हमारा क्या आ रहा है USB के 5 वोल्ट। कितने आ रहे हैं USB के 5 वोल्ट। अब इसको हम चेक कर लेते हैं VPH पावर। तो मतलब हमारा जो USB का कनेक्शन था वो हमारी IC तक पहुंच रहा है। अब आउटपुट वोल्टेज देख लेते हैं कितना मिल रहा है 3.2। जितना मिलता है उतना हमारा सफिशिएंट है। जैसा कि आपको बताया गया था कि कितना वोल्ट, कितने से मैक्सिमम कितना होता है और मिनिमम कितना होता है, यह सारी चीज़ें आपको बताई गई हैं और आपके नोट्स में भी एंट्री करवाई गई है। तो सर इसका कूल टेस्टिंग ओके है, हॉट टेस्टिंग में VPH पावर की रीडिंग भी ओके है। तो नेक्स्ट स्टेप में सबसे पहले हम इसका पोर्ट देख लेते हैं, क्योंकि जो बूटिंग ले रहा है वो फ़ोन ऑन की ले रहा है। तो इसका हम ऑटो पोर्ट चेक कर लेते हैं कि ऑटो पोर्ट में तो नहीं है, या फिर एक बार मैनुअल पोर्ट बना के चेक कर लेते हैं। तो जैसा कि ये जो सिचुएशन है इस फ़ोन की, तो ये अगर हम सोच के इसको टारगेट करें तो हमें 3 जगह से डाउट होता है। नंबर 1 तो ये सॉफ्टवेयर से भी डाउट होता है, अगर सॉफ्टवेयर भी ख़राब हो तब भी इस रीडिंग पे कई बार घूमता रहता है। अगर इसकी रैम में प्रॉब्लम हो तब भी ये हमारी कंडीशन बनती है। और रैम के अलावा अगर कहीं सेकेंडरी में शॉर्टिंग हो, आउटपुट में ऐसे LDO जो हमारे जैसे वाईफाई हुआ या अदर कोई सेक्शन के, तब भी हमारी ये सिचुएशन बनती है। और कई बार ये हमारी सिचुएशन सेंस से भी बनती है, ID थर्मल सेंसिंग। तो स्टेप बाय स्टेप अब इन में से हमें फाइंड करना पड़ेगा। तो बूट सीक्वेंस अगर हमारी पोर्ट बन जाएगी तो हमें बूट सीक्वेंस चेक करने की आवश्यकता नहीं है, और बूट सीक्वेंस के लिए पल्स भी इतनी ले रहा है कि हमें बूट सीक्वेंस चेक करने की ज़रूरी नहीं है। तो सर एक बार आप पोर्ट देखिए पहले तो इसकी। तो सर सबसे पहले तो आप देख लीजिए ऑटो पोर्ट में तो नहीं है ये। अभी ये कोई ऑटो पोर्ट भी, जैसा कि आपको स्क्रीन पे शो हो रहा है, कोई ऑटो पोर्ट भी नहीं ले रहा है। अभी हम इसके टेस्ट पॉइंट है, जो हमारे EDL के टेस्ट पॉइंट होते हैं
फोर्स बूट के, वो हम इस पर प्रेस करके चेक करेंगे कि उससे हमारा जो पोर्ट है आता है कि नहीं आता है। तो सर आप वहाँ से केबल निकाल दो। यहाँ पे हमने इसके जो EDL बटन थे वो दबा दिया है। ये हमारा जब EDL पे हमने कनेक्ट किया था और ये हमारा पोर्ट आ चुका है। तो अभी हम लगभग ये समझ सकते हैं कि जो हमारा बूट सीक्वेंस था, अगर उसमें से किसी वोल्टेज में शॉर्टिंग होती या वो कोई वोल्टेज लीकेज होता तो हमारा पोर्ट में हमें नहीं मिलता हमें। तो हमारा ये बूट सीक्वेंस है वो हमारा बिल्कुल ओके है। इस चीज़ से आप एक चीज़ और टारगेट कर सकते हैं, अगर इसमें ऑटोमेटिक डायरेक्ट पोर्ट आ रहा होता तो एक चांस हमारा UFS इसका या रैम डिस्कनेक्टिविटी या उसकी किसी लाइन में शॉर्टिंग या कोई वोल्टेज ब्रेक होने का भी कारण बन सकता था। लेकिन अभी सोचने वाली बात यह है कि पोर्ट EDL लगाने के बाद बन रहा है, पोर्ट EDL लगाने के बाद बन रहा है, तो हम नॉर्मली सिर्फ रैम वगैरह की शॉर्टिंग देख लेंगे और सबसे पहले हमें बैटरी कनेक्टर की रिक्वायरमेंट देखना चाहिए। किसके हिसाब से? इस फॉल्ट के टारगेट से। यानी डायरेक्ट पोर्ट बने तो हमें कहीं और चेकिंग करना है उस हिसाब से, अगर EDL के थ्रू पोर्ट बन रही तो हम किसी और हिसाब से चेक करेंगे। तो अभी हमारा EDL दबाने के बाद पोर्ट बन रहा है, तो नॉर्मली एक बार हम UFS वगैरह के जो कैप होते हैं उनके देख लेंगे कहीं कोई वोल्टेज की लाइन शॉर्टिंग तो नहीं है। अगर वो हमें सारी चीज़ ओके मिलती है तो ये मैनुअली पोर्ट बनानी पड़ रही, ऑटोमेटिक नहीं है, इसीलिए फिर हम ID थर्मल और बैटरी कनेक्टर की ही रिक्वायरमेंट पहले हमें देखनी होगी। कि जो हमारा CPU है वो हम CPU UFS हम रिवॉल्व कर चुके हैं। ठीक है, एक बार यहाँ पे लेयर वेयर भी कुछ थोड़ा सा ओपन दिख रही है, तो क्लीनिंग में देखते हैं कोई लेयर वेयर ओपन तो नहीं है यहाँ पे हमारी। सर CPU के पास के कंपोनेंट्स बारीकी से देखना है, क्योंकि कई बार रिवोलिंग में उनसे भी ड्राई सोल्ड हो जाते हैं, कई बार स्टूडेंट से टूट भी जाते हैं। तो सबसे पहला तो जो हमारा CPU के पास ये लगा हुआ है एक रजिस्टर, इसके बगल में कैपेसिटर मिसिंग है। तो आप देख सकते हैं 3 कंपोनेंट हमारे हार्डवेयर सॉल्यूशन में भी NC है और जो हमें मदरबोर्ड में भी NC है। उसके बाद एक कैपेसिटर लगा हुआ है, वो हमारा यहाँ पे NC पाया गया है। हालांकि लाइन देख के लग रहा है तीनों कैपेसिटर एक ही लाइन के हैं, कनेक्टेड दिख रहा है। हाँ, लग तो मुझे भी रहा है। एक हमारा ये NC है, उसके अलावा और मैं आई स्कैनिंग आसपास और कर लेता हूँ। और बाकी आप जो बोल रहे हैं यहाँ का सारा कंपोनेंट्स का ग्लू भी कटा हुआ है और प्रॉपरली सोल्ड भी है। रेफरेंस वाले कैपेसिटर आपको देखने को मिलेंगे तो वो इस टाइप के मिलेंगे कि एक जगह से दूसरी जगह उनका कनेक्शन नहीं रहेगा और एक के अलावा अदर कैपेसिटर भी नहीं रहेंगे। तो इसमें तो साफ साफ दिख रहा है कि 3 कैपेसिटर एक साथ कनेक्टेड हैं, तो अभी हमें इस पर टारगेट नहीं करना है। रैम भी सर प्रॉपर इंस्टॉल है हमारी, जो दिख रही है यहाँ से एकदम बराबर इंस्टॉल दिख रही है। बाकी तो सर सब कुछ बराबर समझ में आ रहा है, कुछ ऐसा कोई कंपोनेंट नहीं है कि जो हमारे ओपन हो। एक बार ये UFS के आसपास भी चेक कर लेते हैं, हॉट टेस्टिंग का यहाँ पे कूल टेस्टिंग कर लेते हैं हम सबसे पहले कि कोई कैपेसिटर लीकेज या शॉर्टिंग में या ओपन तो नहीं है। 417, 277, 280, 280, 375, 375, 375, 478, 280, 491, 461, 408 की भी ऐसी सस्पेक्टेड रीडिंग नहीं लिखी टेस्टिंग में कि कुछ भी हम सस्पेक्ट कर सकें। यहाँ पे तो सब कुछ सही लगा। रैम किस कंपनी की लगी उसमें? रैम हमारी सैमसंग कंपनी की है। अगर सर रैम का फॉल्टेशन होता तो ऑटो पोर्ट में से आना चाहिए था। ठीक है, अभी इसका हार्डवेयर सॉल्यूशन है, स्कीमेटिक तो नहीं है, बिडमैप भी है। एक बार हम बिडमैप से ज़रा इसकी सेंस की लाइनों पे भी नज़र डालते हैं क्या क्या इसमें दिखा रहा है। पहले यहाँ ही हमें क्यों नज़र देना होगा, इसका कारण भी आपको बताया था। आज की डेट में जो फ़ोन आ रहे हैं, चाहे 8 वोल्ट की बैटरी हो, चाहे 4 वोल्ट का बैटरी हो, चाहे डबल बैटरी वाला हो, लेकिन आपको बताया था कोई भी फ़ोन DC मशीन से ऑन नहीं होगा, ये बैटरी से ही ऑन होगा। बैटरी से ही ऑन होगा और बैटरी की रिक्वायरमेंट में भी प्रॉब्लम रहेगी तब भी ऑन नहीं होगा। इसीलिए पहले हम इसकी रिक्वायरमेंट देखेंगे, फिर आगे जाके हम सीक्वेंस वगैरह चेक करते। लेकिन कंडीशन क्या है, हमारा पोर्ट बना रहा है तो सीक्वेंस हमारा ओके है, इसलिए हम पहले इसके सेंस से ही इसको शुरू करेंगे ID थर्मल। तो ये हमारा बैटरी कनेक्टर है। अब इसमें ग्राउंड जो है डायरेक्ट दिखा देते हैं, तो इससे संबंधित हमें इसका भी डायग्राम खोलना होगा। इस पर क्या क्या दिखाया है, पहले पॉजिटिव की इन्होंने लाइन में ये सभी कैपेसिटर। तो यहाँ बिडमैप के हिसाब से कि अगर हम देखेंगे हमें ये क्या दिखा रहा है, एक वहाँ पे जो डायोड लगा है वो ग्राउंड के साथ है, लेकिन जो दूसरा कंपोनेंट लगा है, अगर देखो इसके बाहर हम कहीं क्लिक करते हैं तो दोनों साइड येलो येलो दिख रहा है, यानी दोनों साइड कनेक्टेड है, कोई ग्राउंड वाला नहीं है। अब देखने की बात यह है कि इसके एक साइड हमने क्लिक किया, अभी दूसरे साइड करेंगे। पहले तो ये गया किस IC में है, ये हमारा गया है इस IC में, तो इसका हम करते हैं शो पैड इन्फो, किस पे गया। यहाँ पे इनने सिर्फ बॉल नंबर दिया है, बाकी और कुछ नहीं दिया है, कोई दिक्कत नहीं। दूसरा देखते हैं, अगर कहीं VPH IC में दिया जाएगा तो ज़्यादातर सिंगल लाइन पे नहीं, कहीं वर्किंग में आता है तो ज़्यादा लाइन में होता है। तो देखते हैं अभी इसका क्या टारगेट है। इससे
दूसरी लाइन पे क्लिक किया, दूसरी लाइन पे हमने क्लिक किया तो ये काफ़ी लाइनों पे गया हुआ है। ये अभी 30 पे आया था, ये 30 के बाद काफ़ी लाइनों पे हमारा गया हुआ है। तो इसकी कुल टेस्टिंग ओके है। हाँ सर, वी वेट तो ओके है हमारा। तो अभी हमें इसका कोई स्कीमेटिक खोलना होगा। ये आईसी कौन सी है? PM 8150। 8150 का आपको डायग्राम पड़ा था बी वाली का, तो बी वाली किस में लगी थी जो बनाए थे, आपको फोटो भी खिंचवाया था डायग्राम का? K20 Pro में भी लगा था और K40 5G में भी लगा था। हालांकि अगर आईसी सेम रहेगी तो हमारी रिक्वायरमेंट सेम होना चाहिए, चाहे वो किसी भी मोबाइल में लगी हुई हो। तो ये हमारा पोको X3 Pro का बिटमैप है और इसमें जो हमें सेंस की लाइन देखना है तो इसके लिए हम दूसरे अदर से कंपेयर करते हैं। तो K40 5G में भी हमारी PM 8150B चार्जिंग आईसी लगी हुई है। जैसे कि आपको बताया था बी वाली आईसी चार्जिंग के लिए रहेगी। मतलब 5G में क्या क्या है मिलना है, SDX, PMK, PMR, ये तमाम जो हमारी आईसी मिलनी है ये हमें सब अलग अलग वर्किंग के हिसाब से अलग अलग हमें ध्यान में रखना है। कहीं ऐसा कंफ्यूज नहीं होना है कि नई कौन सी आईसी आ गई, ठीक है। तो वो सारा जैसा हमने समझा है उसी हिसाब से हमें ध्यान में उसको रखना है। अभी इसका देखते हैं बैटरी कनेक्टर कहाँ है। ये रहा हमारा कनेक्टर और डालते हैं स्कीमेटिक में। इस टाइप का बैटरी कनेक्टर ऑलरेडी हमने पहले भी पढ़ा, 5G में भी मिला, हमारा Note 9 Pro में भी था। यानी ये क्या है, ये जो हमारा किस टाइप का है, बीच कनेक्टर में हमारे जो 4 पॉइंट होते हैं, कौन से, देखो कंडीशन ये है, इसका शो पैड इन्फो करते हैं। अभी इन पिनों पे इन्होंने नहीं लिखा है कि क्या है, नेट कर दिया सब पर। यानी जिस टाइप का हमने फॉर्मूला पढ़ा था कि हमारी जो 4 लाइनें रहेंगी, पहले क्या होता था, पहले होता था आमने सामने जुड़ जाता था और आईडी थर्मल बन जाता था। लेकिन आज की डेट में क्या रहेगा, आज की डेट में आईडी थर्मल अलग रहेगा, आईडी थर्मल के अलावा किसी में I2C भी मिलेगा, लेकिन ये चारों की 4 लाइन अलग अलग रहेंगी। अगर चारों की 4 लाइन अलग अलग रहेंगी तो हमें चारों की ही वर्किंग अलग अलग हमें देखनी पड़ेगी। तो इस कनेक्टर के हिसाब से उसमें हम वेरीफाई करते हैं कि क्या क्या दिया हुआ है। तो अगर हम बिटमैप पे भी क्लिक करते हैं तो एक लाइन का देखिए ये कनेक्शन अलग है इसका, ये रजिस्टर के बाद यहाँ पे भी पॉइंट है, इससे भी आगे लाइन जा रही है। दूसरे का ये अलग है 2 पॉइंट, नीचे का तीसरा अलग है और चौथा अलग। यानी चारों जो हमारे पॉइंट थे चारों के 4 अलग अलग इसमें दिए हुए हैं। और साथ में जो K40 5G का हमने स्कीमेटिक खोला है तो जैसा अपन ने पहले पढ़ा था इसमें भी दिया हुआ है। देखो क्या क्या दिया हुआ है। पहले तो यहाँ से हमारा जो बी बैट की लाइन आई है, 2 सेंस की लाइन उसमें से गई हुई हैं, 2 सेंस की लाइन इसमें से है। इसके अलावा जो हमारा ग्राउंड है, ग्राउंड में से 1 सेंस का लाइन दिया गया है। और जो हमारी अदर सेंस की लाइन है BS प्लस एंड BS माइनस, ये भी हमारी मतलब कनेक्टिविटी में होना बहुत ज़रूरी है। तो इन चीज़ों को अभी हम कैसे वेरीफाई करेंगे, पहले तो हम ये देखते हैं कि हमारा कनेक्टर अभी हमारे लिए क्या है, बिटमैप अवेलेबल है उसका, कोई दिक्कत नहीं, हम स्कीमेटिक इसका यूज करेंगे, बिटमैप उसका यूज कर लेंगे तो हमारा काम हो जाएगा। तो पहले यहाँ पे सर इन चारों पॉइंटों की जरा कूल टेस्टिंग करके बताइए आप पहले तो। ठीक है सर, सबसे पहले जो हमारा ऊपर वाला टेस्ट ठीक है, उस पर 810 आ रहा है, 810 आ रहा है। सेकंड वाले पे हमारा 680, ठीक है। इसके नीचे वाले पर 723, ठीक है। और नेक्स्ट पर हमारा 81 और साथ में भी मतलब शॉर्टिंग में ये ग्राउंड आ रहा है, कौन सा वाला है, ये नीचे ये वाला। हाँ, अभी इस पे क्या है कि ये कनेक्टेड है, ठीक है, ग्राउंड है, क्या है, माइनस का भी तो सेंस होता है, एक BS माइनस जुड़ा है, लेकिन वो बैटरी लगाने के दौरान होता है, या कई में रजिस्टर बाहर लगी होती है तो रजिस्टर के थ्रू ग्राउंड होता है। लेकिन हमें कंडीशन ये देखना है कि बिटमैप के हिसाब से आईसी की किस वोल्ट पर ये जा रहा है, तो उसके हिसाब से हम टारगेट करेंगे कि किसकी लाइन है, क्योंकि यहाँ तो हमें लिखा पता नहीं चल रहा है कि किसकी है, ठीक है। और अगर हम इसका हार्डवेयर सॉल्यूशन खोलेंगे तब भी वहाँ आईडी थर्मल ही अकेला दिखाया गया है। तो इस लाइन को पकड़ के आगे हम जाते हैं। तो पहले 2 तो यहाँ पे हमारे कंपोनेंट लगे हुए हैं, तो ये हमारे कैपेसिटर हैं ग्राउंड के साथ लगे हुए हैं। आगे जाते हैं, ए लाइन हमारी आईसी की भी इस बॉल पे आई, उस पर भी कोई इन्होंने नाम नहीं दिया, कोई दिक्कत नहीं। और हम नीचे आते हैं तो ये लाइन हमारी कहाँ चली गई, ये आगे एक कंपोनेंट्स पे गई है और उसके बाद भी आगे चली गई हमारी दूसरी आईसी में। यानी ये जो हमारी लाइन ग्राउंड आ रही है, पहले तो हमें ये देखना है किस चीज़ की, ठीक है।
तो है किस चीज़ की हम कैसे देखेंगे, जो 8150 थी हमारी उसकी हम बॉल नंबर पे देखते हैं। तो ये जो हमारा कंपोनेंट लगा है, या फिर इस आईसी को हम डायरेक्ट देखना चाहें तो इससे भी देख सकते हैं। चलो 8150 से अपन ने मेजर किया था तो 8150 में ही देख लेते हैं। 8150 पहले तो हमें ये देखना पड़ेगा ये बिटमैप ओके है या नहीं है। तो कितना आया 59। तो हम अदर के स्कीमेटिक से जाते हैं, तो हमारी बीच में की लाइन थी तो या तो आईडी थर्मल हो सकती है वो, तो या हमारी ये BS प्लस माइनस हो सकती है। तो इसको भी हम वेरीफाई करने के लिए क्या करेंगे, हार्डवेयर सॉल्यूशन में इसका चार्जर डाटा खोल लेंगे तो हमें आईडी थर्मल वाली लाइन क्लियर हो जाएगी कि वो आईडी थर्मल है या BS प्लस माइनस है। देखिए ये लाइन यहाँ पे इन्होंने बनाई हुई है, ये जो लाइन आई है BS प्लस, ये हमारी BS प्लस की लाइन है। तो पहला तो इसके नाम के हिसाब से भी BS माइनस वो हमारी रजिस्टर के थ्रू जब वो सेंसिंग बनेगी, लेकिन BS प्लस पे तो ग्राउंड किसी भी कंडीशन में नहीं आना चाहिए, इस पे हमारा ग्राउंड नहीं आना चाहिए। और हार्डवेयर सॉल्यूशन में इन्होंने ये लाइन भी दिखाई हुई है। तो ये हमारा देखो, एक तो पहले क्या लगा है डायोड, ये डायोड भी शॉर्ट हो सकता है। इसके अलावा हम आगे जाएंगे इस लाइन को पकड़ के, तो यहाँ पर 2 कंपोनेंट्स लगे हुए हैं, और कंपोनेंट्स के बाद जैसा कि उसके स्कीमेटिक में दिखा रहा था दूसरी लाइन गया है, और बिटमैप में भी दिखा रहा था। तो बिटमैप में आया है, इसके बाद गया इधर, और इसके आगे जो हम लाइन पकड़ के आए ये आया हमारा 8150 आईसी में। तो सर पहले तो इसी लाइन को आप वेरीफाई करिए, ये कंपोनेंट लगाए क्या है उसमें। सर ये कंपोनेंट्स तो हमारे अंदर लगे, तो इसके लिए हमें सील्ड ओपन करना पड़ेगा। अच्छा सील्ड के नीचे है सब। हाँ ये देखना क्यों पड़ेगा, क्योंकि भाई डायोड है, अब चाहे सील्ड के नीचे हो चाहे बाहर हो, क्योंकि डायोड पे तो पहला डाउट रहता है ना किसी लाइन की, अगर शॉर्टिंग वाला केस हमारा आता है तो। सर सिर्फ जिनर डायोड लगा है, कैपेसिटर तो वहाँ पे एनसी है। हाँ कैपेसिटर एनसी है, तो इसको रिमूव कर देंगे जिनर डायोड। लाइन में रीडिंग लो आ रही इसलिए एक बार इसे रिमूव करना चाहिए। अच्छा और नीचे आधा काटा है, हाँ यही है, इसको रिमूव कर दिया मैंने। आप चेक करिएगा एक बार रीडिंग। 81 ही आ रहा है। 81 ही आ रही है जी। वो डायोड आगे देखना जरा, आगे और ये लाइन गई है यहाँ पर 8150 के आसपास। अब ये 2 आईसी में जा रही है ना यहाँ से। हाँ अब वो दोनों ये 2 रजिस्टर लगे हुए हैं, यहाँ चेक करिए आप इसको। अगर हम ये रजिस्टर उठा के निकाल के देखेंगे तो हमें ये कंफर्मेशन मिल जाएगा कि इस आईसी से लाइन फॉल्टी है कि इस आईसी से लाइन फॉल्टी है। ठीक है देखिए पहले रजिस्टर, अगर इन रजिस्टर की हम बात करें तो ये आईसी में, ये डायरेक्ट सीधा इस आईसी में कनेक्शन हमारा गया हुआ है। तो इस रजिस्टर से यही वेरीफाई हो जाएगा कि इस साइड शॉर्टिंग है या हमारी 8150 की तरफ शॉर्टिंग है। देखिए अब रीडिंग की क्या पोजीशन है। एक साइड तो हमें 490 वाट मिल रही है। किस तरफ है, आईसी की तरफ है इस साइड नीचे वाले, हाँ इसी आई नीचे। अच्छा नीचे की तरफ, हाँ। तो ये तो 8150 की तरफ है, तो यानी 8150 ओके है उस साइड। ठीक है, अब BQ वाली साइड हमारा फुल शॉट आ रहा है। अच्छा उस साइड फुल शॉट आ रहा है जी। यानी इससे हमारा टारगेट हो गया कि फाइनली जो दिक्कत है वो हमारी टर्बो चार्जिंग के अंदर है। तो टर्बो चार्जिंग के अंदर अगर ये प्रॉब्लम है तो हमने एक कनेक्शन काट दिया, टर्बो को हमें निकालना भी पड़ेगा, लेकिन एक चांस हमने कनेक्शन कट गया तो एक बार हम इसे चेक कर सकते हैं। ठीक है, तो एक बार जरा इस कंडीशन में चेक करेंगे, और अगर इसके बाद अगर हमारी अगर सेम वही प्रॉब्लम है तो पहले तो ये शॉर्टिंग क्लियर हमें करना बहुत जरूरी है। अच्छा कुछ तो ले नहीं रहा है, वही चार्जिंग लगा के देखता हूँ, क्योंकि पहले चार्जिंग में कोई एम्पियर नहीं ले रहा था। अभी हम चेक कर लेते हैं। चार्जर सर एम्पियर तो लिया है, मगर फ्लैक्चुएशन में 1 एम्पियर लेके ड्रॉप किया, फिर 0.1 पे स्टॉप हो गया। ठीक है, तो फिर वो आईसी निकालिए पहले आप। जो हमने कंपोनेंट रिमूव करा था उसको भी हम लगा देंगे। उसी साइड वाला रजिस्टर था 465। अभी हमें यहाँ पे कितना मिल रहा था 81, और अभी कितना आ रहा है, आईसी चेंज कर दिया है हमने, अब हमारा मिल रहा है 470 475। जैसे जैसे हमारा बोर्ड एकदम ठंडा होगा रीडिंग और बढ़ती जाएगी। तो चेक कर लेते हैं, ये भी ओके है। बाकी यहाँ पे भी रीडिंग एक बार देख लेते हैं। यहाँ पे जो हमारा कनेक्टर था ये देखिए 490, और जो इस साइड था जो देखा था 660 के करीब आ रहा है। यहाँ पे भी डायोड रीडिंग मिल गई है बराबर, और ये भी आ गई है। वही हमारा वी वेट की डायोड रीडिंग
प्रॉपर मिल रही है। अब इसको हम ऑन करके चेक करते हैं और चार्जिंग पे भी लगा के देखेंगे कि हमें क्या कंडीशन मिलने वाली है। तो फ्रेंड्स, अभी इसका हमने CPU और रैम डबल से रिवॉल्व करके लगाया है, ताकि इसका जो कुछ पॉइंट थे रैम के वो प्रॉपर इंस्टॉल नहीं थे। मैंने CPU भी रिमूव करके डबल से CPU और हमारा रैम था प्रॉपर इंस्टॉल कर दिया है। अब इसको हम ऑन करके चेक करते हैं कि हमारा सेट कम्प्लीटली ऑन होता है या फिर कोई प्रॉब्लम बाकी है। अब देख सकते हैं सर, ये एम्पियर भी ले रहा है हमारा 1.2 प्रॉपर। पहले हमारा कोई एम्पियर नहीं ले रहा था, और अभी हमारा थोड़ा बैटरी का जो वोल्टेज है वो 3.2 था, तो उस वजह से हमारा अभी बैटरी इसमें डिस्चार्ज है। तो हम इसको दूसरे फ्रेम में चेक कर लेते हैं, क्योंकि हमारा इसमें बैटरी डिस्चार्ज है। आप देख सकते हो ये मदरबोर्ड वही है, क्योंकि यहाँ पे हमने सिल्ड काटी थी और हमारा एक कंपोनेंट भी रिमूव किया हुआ है। आप इसको देख सकते हो, जहाँ से हमने सिल्ड काटी थी वहाँ से हमने एक जिनर डायोड रिमूव किया था, तो ये सिल्ड भी कटी हुई है। तो जो हमारे पास एक और फ्रेम है, इसकी बैटरी चार्ज है। इस फ्रेम में मैं आपको चेक करवा देता हूँ। सबसे पहले मैं चार्जर इंसर्ट करता हूँ। ये देख सकते हैं, क्या प्रॉब्लम थी सर, थोड़ा एक्सप्लेन करेंगे? सर सबसे पहली प्रॉब्लम तो हमें जो सर ने बताया था सिस्टमेटिक डायग्राम के हिसाब से, हमारी जो बैटरी के सेंस की लाइनें थी, एक फॉल्ट तो हमें वहाँ से मिला था। और जो सेकंड प्रॉब्लम ये थी कि जो इन्होंने स्टूडेंट ने हमारा जो CPU रिवॉल्व किया था वो एकदम प्रॉपर होके नहीं लग पाया था। उसमें कुछ जो रैम्स थे हमारे, रैम प्रॉपर इंस्टॉल नहीं हो पा रही थी, तो उसकी वजह से हमारा ये साइट डेड था। और जो इनके पास फॉल्ट आया था वो था, जो कस्टमर ने इनको जब साइट दिया होगा उस समय इनकी जो लाइन की फॉल्टी थी वो थी हमारी सेंस लाइन से। और इन्होंने, क्योंकि आजकल कॉमन लोग हैं, बहुत सारे टेक्नीशियन भाई होते हैं, उनके पास क्या ये फ़ोन है ना, मैंने बताया था कि मोस्ट वांटेड है, इंडिया में हर किसी के पास जाता रहता है। तो मेरे पास भी काफ़ी सेट कोरियर आते हैं जिनके CPU ख़राब निकलते हैं, किसी की UFS ख़राब निकलती है, तो वो प्रॉब्लम उसी वजह से आती है। हमारी जो सेंस लाइन, इसमें हमारी सेंस लाइन से थी, किसी में लोग क्या करते सीधा रिवॉल्विंग करते हैं डायरेक्ट ही, कि रिवॉल्विंग में ऑन हो जाता है। आजकल लगभग हमारे जो टेक्नीशियन भाई है वो रिवॉल्विंग का ही काम करते हैं। उसके बाद वो फंस जाते हैं कि अब हम क्या करें। इसके बाद उनको ये समझ में नहीं आता कि हम किस लाइन से वेरीफाई करें, कि क्या चेक करना है। तो उस चीज़ का अभी आपको यहाँ पे सारा, आपके पास कोई पोको X3 Pro आता है तो आपको आपकी जो बूटिंग है अगर आपको इस टाइप से सिमिलर मिलती है तो आप यहाँ पे सेट को चेक कर सकते हो। जो हमने अभी आपको सेंस लाइन बताई है इनका, और आपका जो बैटरी कनेक्टर है उसकी रिक्वायरमेंट आप इस रीडिंग के अकॉर्डिंग मिला के देखें। अगर आपकी ये सब ओके नहीं है तो आप इन लाइनों को वेरीफाई ज़रूर करें।